हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सोमनाथ। आप देख रहे हैं टेक विद सोमनाथ और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं रेडमी नोट 5 प्रो का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा रेडमी नोट 5 प्रो का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा बॉक्स और ये है 4 GB रैम और 64 GB रोम वाला, जिसका इसमें रुपीस लिखा है 15,999, बट ये आपको 15,499 में मिल जाएगा, लगभग 15,500 में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा, मैं बॉक्स का पहले से ओपन कर दिया हूँ और ये देख सकते हैं आप ये रैपर। तो इसको छोड़ देते हैं बाद में। जैसे ही मैं बॉक्स को ओपन करूँगा दोस्तों, तो मेरे को इसमें एक बॉक्स टाइप का ये क्या है मिल जाता है। ये रहा फ़ोन इसमें है। तो दोस्तों हम इसको ओपन कर लेते हैं। इस बॉक्स में क्या क्या है देख लेते हैं हम लोग। बॉक्स में कुछ कागज़ टाइप का ये रहा और ये रहा एक बैक कवर। तो हम जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा दोस्तों, आप देख सकते हैं ये रहा, इसके बारे में बताया गया है। इस फ़ोन के बारे में आप देख सकते हैं ये रहा, इसके बारे में डिटेल्स दिया गया है। आप इसमें क्या यूज़ कर सकते हैं, क्या यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसमें आपको हाइब्रिड सिम नहीं मिल रहा है, जो कि अच्छा है। ये नैनो सिम कार्ड है, मतलब आप नैनो सिम कार्ड इसमें लगा सकते हो 2 ठो। तो दोस्तों इसको भी साइड में रखते हैं। हम लोग अभी फ़ोन के पास जाते हैं। तो दोस्तों ये देखते हैं ये रहा फ़ोन। और दोस्तों हम फ़ोन को पहले अभी फ़ोन को हम बाद में करेंगे। मैं आपको पहले इसमें दिखाया देता हूँ। तो आप इसको थोड़ा, ये आपके में अलग रहेगा दोस्तों। मैं इसे खोल दिया था पहले से ही। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा, ये एक USB है, जो कि मतलब आप खोल सकते हैं, इसे लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसमें आपको ये फर्स्ट चार्जर नहीं है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये रहा। हम इसे ओपन कर देते हैं। आप ये देख सकते हैं ये रहा। तो ये बहुत ज़्यादा ब्लैक है, बहुत शाइन मार रहा है। आप देख सकते हैं ये रहा। और हम इस सबको साइड में भी रखते हैं। अभी हम फ़ोन के पास आते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं बॉक्स के ये रहा फ़ोन। हम इसको खोल लेते हैं पहले। तो दोस्तों हम इस स्टिकर को पहले निकाल लेते हैं यहाँ से। और दोस्तों ये देख सकते हैं ये रहा, ये गोल्ड कलर का है। तो हम इसे भी निकाल लेते हैं, इसको भी निकाल लेते हैं यहाँ से। तो दोस्तों फ़ोन को ऑन कर लेते हैं हम लोग। दोस्तों ये देख सकते हैं ये रहा फ़ोन ऑन, अभी हो जाएगा जस्ट थोड़े टाइम में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो ये वीडियो को लाइक करो। और दोस्तों ये जो फ़ोन है ये मेरा छोटा भाई का है, इसको ये फ़ोन अच्छा लगा था तो ये इसे बाय किया है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये फ़ोन जो है, ये फ़ोन का मतलब सब कुछ मैं पहले से ही कर दिया हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों। इसमें सिम मैं सब कुछ पहले से लगा के रखा हूँ। और दोस्तों अब इसलिए मैं इसमें पासवर्ड भी पहले से ही दे चुका हूँ। तो दोस्तों मैं पासवर्ड इसमें खोल लेता हूँ दोस्तों। जैसे आप देख सकते हैं ये रहा पासवर्ड में ओपन कर दिया हूँ। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये रहा, फ्रंट में है 20 MP कैमरा है दोस्तों। तो दोस्तों इसमें आपको AI पावर ड्यूल कैमरा मिल जाता है। एक है विविड ब्लैक बैकलाइट एंड लो लाइट फोटो। इसमें 20 MP फ्रंट कैमरा विथ AI पावर्ड ब्यूटीफाई सेल्फी लाइट मिल जाता है इसमें आपको। और इसमें स्नैपड्रैगन है 636 का 14nm ऑक्टा कोर प्रोसेसर है दोस्तों इसमें। और इसमें तो दोस्तों इसमें आपको MIUI का प्री इंस्टॉल विथ MIUI मिल जाता है दोस्तों। और ये इसमें सजेस्टेड बाय ओवर 200 मिलियन एक्टिव यूज़र वर्ल्ड वाइड दिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं, मतलब दिखा तो नहीं सकता हूँ आपको। और दोस्तों मैं आपको पहले से बताया था इस फ़ोन में
सपोर्ट नैनो सिम कार्ड है और इसमें माइक्रो CD कार्ड भी मिल जाता है। आप इसको एक्सपेंडेबल कर सकते हैं दोस्तों, आप इसको एक्सपेंडेबल कर सकते हैं और ये एक्सपेंडेबल हो सकता है 128 GB तक। और दोस्तों इसके जो बैक कैमरा है आपको इसमें 12 MP, ये जो आपको पहला कैमरा दिख रहा है ये 12 MP मतलब ये 12 MP ले सकते हैं दोस्तों। 12 MP कैमरा है ये, और ये है 5 MP कैमरा। और दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें फ्लैश लाइट है और दोस्तों इसके अंदर 4000 mAh का बैटरी है। और दोस्तों आपका मतलब ये टाइप है, मतलब इसमें टाइप सी आपको नहीं मिलता, मतलब ये स्लो थोड़ा चार्ज होगा दोस्तों। इसका स्क्रीन डिस्प्ले है 599 18:9 रेशियो का है ये फ़ोन, आप देख सकते हैं दोस्तों, अच्छे से आप इसको देख सकते हैं दोस्तों। इसमें आपको एक अपडेट मिल जाएगा, पहले से आपको दिखाया था दोस्तों। जब आप अपडेट को कंप्लीट कर लोगे तो दोस्तों आप जस्ट देख सकते हैं, ये रहा, मैं दिखाया था दोस्तों। जैसे ही मैं लॉक स्क्रीन पासवर्ड में जाऊँगा, मैं पहले से लॉक स्क्रीन दे चुका हूँ दोस्तों। और इसमें देख सकते हैं मैनेज फेस डाटा, आपको इसमें मिल जा रहा है। जैसे आप देख सकते हैं मैनेज फेस डाटा में जैसे ही मैं क्लिक करूँगा दोस्तों, आप देख सकते हो मैं मैनेज फेस डाटा पे जैसे ही मैं क्लिक कर दिया, ये पासवर्ड मांग रहा है तो दोस्तों मैं पासवर्ड दे देता हूँ इसमें। जैसे मैं इसमें पासवर्ड देती हूँ, आप देख सकते हो मैं पहले से इसमें फेस दिया चुना, फेस को मैं डिलीट कर देता हूँ दोस्तों पहले, और इसको ओके पे क्लिक कर देता हूँ। फिर आपको दिखा सकता है ऐड फेस डाटा में जाकर फिर से मैं इसमें मतलब पासवर्ड इसमें मैं रखता हूँ और इसमें ओके पे करता हूँ। जैसे मैं ओके पे क्लिक करूँगा दोस्तों तो कंटिन्यू थोड़ा अभी हो चुका है। अभी इसमें अपना फेस दिखाता हूँ दोस्तों। ये सकते हैं ये रहा फेस हो चुका है। इसमें डन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और इसमें ऐसे ही ओपन करता हूँ और देखता हूँ फेस की तस्वीर ऑन होता है, ओपन होता है। तो दोस्तों इसमें थोड़ा मतलब मैं फिंगरप्रिंट का यूज़ कर रहा था उस टाइम, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये रहा दोस्तों। अगर मैं इसमें फेस डाटा उतना अच्छे से नहीं आ रहा है क्योंकि इसमें लाइट गिर रहा है। अगर मैं आपको मैं कैमरा में जाके दिखाता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैं इसमें कैमरा में जाके मेरे ऊपर दिखाता हूँ तो दोस्तों आपको दिखाता हूँ इसमें। जैसे मैं कैमरा में जाऊँगा दोस्तों, तो अगर मैं इसमें कैमरा में जाता हूँ फ्रंट में, तो देख सकते हैं ये रहा लाइट बहुत ज़ोर से घिर रहा है इसमें, आप देख सकते हैं, इसीलिए ये फेस को मतलब कर नहीं पा रहा है। तो दोस्तों हम थोड़ा इसमें देख लेते हैं, इसका एक फ़ोटो लेके दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा। मैं इसको पहले इस पे कर देता हूँ और इसका फ़ोटो लेके देखते हैं। इसमें आपको पोर्ट्रेट मोड भी मिल जाता है। तो दोस्तों हम पोर्ट्रेट मोड का पहले यूज़ करते हैं, कैसा दिखता है देखते हैं। ये रहा, आपको नीचे पोर्ट्रेट मोड मिल जाएगा, आप देख सकते हैं ये रहा। तो मैं इस पर जस्ट इस पर क्लिक करूँगा और दोस्तों इसका पोर्ट्रेट मोड लेके करूँगा दोस्तों। आपको इसमें मतलब पोर्ट्रेट मोड में मतलब देख सकते हैं ये रहा, पोर्ट्रेट हो चुका है अच्छे से, उतने अच्छे से कर नहीं पाया तो ठीक किया था। फिर नीचे वाला थोड़ा कर दिया, आप देख सकते हैं ये रहा, ये थोड़ा सा नीचे कर दिया। Redmi Note 5 Pro को भी ये पोर्ट्रेट मोड में ले आया, मतलब क्लियर नहीं दिख रहा, ब्लर टाइप का ज़्यादा हो गया है। तो स्क्वायर में देखते हैं क्या है ये स्क्वायर। तो इसमें हम जैसे जाएंगे, आप देख सकते हैं इसमें भी एक फोटो में क्लिक कर लेता हूँ और इसमें आपको ऐसा मिल जाता है। जैसे मैं इसमें आ जाऊँ तो आपको स्क्वायर टाइप का मिलता है दोस्तों और अच्छे से आ रहा है फोटो। तो दोस्तों हम नेक्स्ट में चलते हैं, नेक्स्ट में आपको क्या मिलता है हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों हम नेक्स्ट में आपको मिलता है पैनोरामा। तो आप इसको मतलब ऐसे ले सकते हैं, मतलब यहाँ से क्लिक करके आपको इसको हल्के से मूव करना है दोस्तों और आपको इसको ऐसे करके इसको लेना है। जैसे मैं इसमें लेना कर दूंगा दोस्तों, तो ये थोड़ा सा लेट हो गया तो अभी हम इसको नहीं करेंगे। फिर मैनुअल आपको मिल जाता है। इसमें मैनुअल में आप देख सकते हैं ये रहा, W और iOS दे दिया है इसमें, तो आप कुछ भी ले सकते हैं, इसमें से चूज़ कर सकते हैं। तो फोटो में हम इसको एक फ़ोटो ले लेते हैं, इसका क्लिक आपको इसमें देख सकते हैं ये रहा। हम इसका फ्लैश लाइट ऑन कर लेते हैं, तो इसको ऑटो में क्लिक करके इसमें एक फ़ोटो लेते हैं। तो दोस्तों ये ऑटो में फ्लैश लाइट ऑन नहीं होगा, मैं पहले से बता रहा हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं ये रहा, बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, फ़ोन में अच्छा लग रहा है। Redmi Note 5 Pro आप देख सकते हैं। और हम इसको लाइट मोड पे जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, इसमें लाइट मोड में इसका एक फ़ोटो लेके देखते हैं हम दोस्तों। तो इसमें देख सकते हो ये ज़्यादा ही अच्छा है, बहुत अच्छा है। इसमें थोड़ा आप देख सकते हैं ये रहा, इसमें थोड़ा ज़्यादा बस कर दिया, आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, नहीं तो दोस्तों ये फ़ोटो ठीक है। तो दोस्तों आपको मैं पहले से बता देता हूँ कि अगर आप इसमें वीडियो भी ले सकते हैं, आप इसमें शॉर्ट वीडियो ले सकते हैं। शॉर्ट वीडियो 10 सेकंड का है, आप देख सकते हैं 10 सेकंड तक मैं इसमें कर सकता हूँ। और दोस्तों चलो इसके साउंड पे जाके नज़र कर लेते हैं, इसमें साउंड में क्या क्या है। तो अगर हम कुछ देख लेते हैं, लाइक
आप जैसे ही देख सकते हैं ये रहा, मैं सबसे पहले टेक विद सोमनाथ में आ गया दोस्तों। आप देख सकते हैं ये रहा, मैं इसमें से कोई वीडियो एक चूज़ कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैं ये चूज़ कर लेता हूँ, जैसे कि ये वाला मैं चूज़ कर लेता हूँ। मैं साउंड पहले से कम कर देता हूँ दोस्तों इसमें। अगर आपको साउंड के बारे में बताऊँ, साउंड से फुल कर देता हूँ। हम इस फोन को ओपन करते हैं, आप देख सकते हैं इसमें कैसे लेना है। तो दोस्तों जैसे देख सकते हो, अगर आप आपके सेटिंग में जाते हो तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हो सेटिंग में जैसे जाते हो तो आपको इसमें सर्च करना होगा। दोस्तों इसमें फोकस कर लेता हूँ थोड़ा, इसमें तो हो गया। तो इसमें आपको जस्ट सर्च करना है दोस्तों। इसमें आपको साउंड ज़्यादा मिलता है, मतलब साउंड अच्छा लग रहा है और क्लियर आ रहा है। देख सकते हैं इसमें आपको एमआई रिमोट मिल जाता है, एमआई स्टोर मिल जाता है, एमआई कम्युनिकेशन मिल सकता है। इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट का पहले से ही दे दिया है। फिर मोर एप्स में आपको अमेजॉन, फेसबुक, प्राइम वीडियो, मिंत्रा पहले से दे रहा है दोस्तों। और दोस्तों इसमें फिंगरप्रिंट भी स्पीड है, आप देख सकते हैं। ये रहा, मैं इसमें क्लिक किया और इसमें आप देख सकते हो, आप देख सकते हैं ये रहा, ये फेस है, उसमें फेस अनलॉक उतना से डिटेक्ट नहीं कर पा रहे क्योंकि इसमें आप ब्लर लाइट गिर रहा है। अगर मैं इसको थोड़ा उठा के करूँ दोस्तों आप देखते हो मैं फिंगरप्रिंट का कोई यूज़ नहीं करूँगा, बस ऐसे आपको करके दिखाऊंगा। तो इसलिए ये ऑटोमेटिकली ओपन हो गया। मैं मतलब कोई यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसमें लाइट ज़्यादा गिर रहा है, इस जगह में लाइट ज़्यादा गिर रहा है दोस्तों, इसीलिए ये मतलब देख नहीं पा रहे फेस को और ये ओपन नहीं कर पा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो खत्म करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम है सोमनाथ, आप देख रहे हैं टेक विद सोमनाथ। और दोस्तों हम इसको नहीं लगाए थे तो हम इसको पहले लगा लेते हैं, इसमें कैसा लगता है देखते हैं इसको लगा के। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा, थोड़ा सा अच्छा लग सकता है आप इसको। फ़ोन थोड़ा सा स्लीपरी टाइप का है, फ़ोन फिसलेगा नहीं जल्दी हाथ से। अगर फिसल भी जाएगा तो आप इसको लगा लीजिए, ये बैक कवर को हाथ से फिसलेगा नहीं दोस्तों। आप इसमें तो दोस्तों वीडियो खत्म करते हैं बिना किसी तरीके के। मेरा नाम है सोमनाथ, आप देख रहे हैं टेक विद सोम।